हमारे पास आई है Volkswagen पोलो। इस गाड़ी में प्रॉब्लम ये था कि इंजन बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा था और फॉल्ट मिल ही नहीं रहा था। काफ़ी टाइम तक हमने ढूंढा लेकिन हमें कोई फॉल्ट समझ में नहीं आ रहा था। इसमें ईपीसी की भी लाइट आ रही थी और इंजन मिसफायर कर रहा था बहुत ज़्यादा। गाड़ी को किसी भी गियर में डाल रहे थे तो गाड़ी झटका खा के बंद हो जाती थी। तो हमने सारी चीज़ें चेक की, इसकी टोटल बॉडीज़ को चेक किया, वो भी क्लीन थी। सारे वायरिंग कनेक्शंस को चेक किया, इसकी इग्निशन कॉइल्स, स्पार्क प्लग। उसी के साथ हमने इस गाड़ी की थ्रोटल बॉडी को पूरा खोल के भी चेक कर लिया था कि कहीं अंदर कोई पार्ट्स वगैरह डैमेज ना हो, लेकिन वहाँ पे भी सब कुछ सही लग रहा था। साथ ही फ्यूल पंप से लेकर फ्यूल इंजेक्टर तक सारी चीज़ें हमने चेक कर ली, लेकिन फिर भी कुछ समझ में नहीं आया। लास्ट में बहुत ही ज़्यादा छोटा फॉल्ट निकला। इसका जो ये सॉकेट आप देख रहे हैं, ये थ्रोटल बॉडी का सॉकेट है। इसका ये जो वायर है ये लगा हुआ था, लेकिन बहुत देर तक हमने ढूंढा, हमें कुछ समझ में नहीं आया। पर अंत में जब हमने सॉकेट लगाया और ये वायर निकल गया, तभी हमने ये ध्यान से देखा तो ये वायर इसका अंदर से टूट चुका था, लेकिन बाहर से जो इसकी शील्ड थी वो लगी हुई थी। तो उस वजह से हमको समझ में नहीं आ रहा था कि प्रॉब्लम आखिर है कहाँ। तो हमने ये गाड़ी का वायर सही कर दिया और अंत में आप देख सकते हैं इसका इंजन अब कितना साइलेंट हो चुका है। तो कई बार फॉल्ट बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, लेकिन समझ में नहीं आता कि आखिर दिक्कत क्या हो रही है। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।